सिर्फ आधा नींबू आप इस तरह से खा लो। आपको कितनी भी ज़्यादा खांसी हो रही हो, खांसते खांसते आपके फेफड़े फूल गए हो, या फिर आपको खांसी एक बार जब शुरू हो जाए तो वो रुकने का नाम ही नहीं लेती है, छाती में बहुत ज़्यादा दर्द रहता है, बलगम जमा हुआ है, आपको सूखी खांसी है, गीली खांसी है, या फिर आपको खांसने की वजह से, छींकने की वजह से सिर में इतना ज़्यादा दर्द रहता है कि आपसे वह बर्दाश्त भी नहीं हो रहा है, आपके घर में छोटे बच्चों को परेशानी है या फिर बुजुर्गों को परेशानी है, किसी को भी या दिक्कत है, तो सिर्फ आपको आधा नींबू खाना है। और उस नींबू को कुछ इस तरीके से खाना है कि आपकी सर्दी, खांसी, बुखार जैसी ये समस्याएं जो हो रही है ना मौसम की वजह से, सारी अपने आप ख़त्म हो जाएगी। तो चलिए बिना देरी करते हुए आज पावरफुल इस नुस्खे को बना लेते हैं, और कैसे इसका इस्तेमाल करना है, कैसे इसको बनाना है, कितने दिन तक करना है, वो सब कुछ मैं आपको आगे वीडियो में बताने वाली हूँ। तो वीडियो को पूरा देखिएगा दोस्तों, ध्यान से वीडियो को स्किप बिल्कुल मत कीजिएगा, क्योंकि ये जो नुस्खा है ना यह बहुत ज़्यादा आजमाया हुआ है और बहुत ज़्यादा पुराना नुस्खा है। इससे आपकी कितनी भी पुरानी दिक्कतें हो, या सर्दी, खांसी, या फिर बदलते मौसम से आपको हल्का फुल्का बुखार जैसा आ जाता है, ऐसा लगता है कि जैसे टाइम टू टाइम शरीर में बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा है, बस लेटे रहो, सिर भारी सा रहता है, कुछ भी काम करने का मन नहीं करता, बिल्कुल लेजनेस रहती है, तो अगर आपके साथ इनमें से कोई भी समस्या है ना, तो आपको यह नींबू जरूर लेना है। और किस तरीके से यूज करना है आपको बताती हूँ। आधा नींबू सबसे पहले आपको लेना है, और उसको बाद आपको करना क्या है ना, इसके बीज को आपको निकाल लेना है। आप चाहें तो छोटा या बड़ा कोई भी नींबू यहाँ पे यूज कर लीजिएगा दोस्तों। तो मेरे पास ना पहले से एक बड़ा नींबू कट करके रखा हुआ था, तो मैं इसका यूज करेंगे। और दोस्तों जब भी आप नींबू को कट करिएगा ना, तो वो छोटा वाला जो नींबू मैं कट करके रखी हूँ उस शेप में आपको कट करना है। इस शेप में आप बिल्कुल भी कट मत करिएगा दोस्तों। ये बच्चे हमारे इस तरीके से काट दिए हैं, तो मैं सोची क्यों ना इसी का यूज करके आपको दिखा देती हूँ। तो इस तरीके से आप जो छोटा वाला नींबू मैं ली हूँ अभी, उसी तरीके से आपको कट करना है दोस्तों। तो चलिए आपको अब मैं बताती हूँ इसका यूज आपको कैसे करना है। उसके लिए हमें लेना है दोस्तों लौंग। मैं यहाँ पे आधे नींबू का ही यूज करूँगी दोस्तों। अगर आपको बहुत ज़्यादा यूज करना है तो आप इसी तरीके से सेम प्रोसेस से और नींबू भी इस तरीके से यूज कर लीजिएगा। उसके बाद 2 लौंग लेने के बाद मैं यहाँ पे ली हूँ दोस्तों 10 काली मिर्च। आपको एकदम फ्रेश काली मिर्च और ये जो है ना लौंग लेना है। पहले से अगर कूट के रखा हुआ है तो उसका यूज आपको बिल्कुल भी नहीं करना है। अगर कर भी रहे हैं तो उसको क्वांटिटी आप बढ़ा लीजिएगा दोस्तों। अगर आप इस तरीके से एकदम फ्रेश ले रहे हैं तो इतना इनफ है। तो इस दोनों चीज़ों को हमें क्या करना है ना, अच्छे से इस तरीके से कूट लेना है। कूटने के बाद हम क्या करेंगे, किसी भी बर्तन में ना दोस्तों हम इसे ट्रांसफ़र कर लेंगे। आपको एकदम बारीक कूटना है, जितना बारीक आप कूट सकते हैं उतना बारीक आपको इस तरीके से कूट लेना है। देख सकते हैं तो, क्योंकि दोस्तों ये काली मिर्च और ये जो लौंग होती है ना, खांसी के लिए एकदम रामबाण होता है। आप ट्राई ज़रूर करके देखिएगा, बहुत ही अच्छी रेमेडी है, देसी नुस्खा है। पुराने ज़माने में लोग इसी देसी नुस्खा का इस्तेमाल करके अपने सर्दी, खांसी, फीवर को दूर करते थे। उसके बाद हमें लेना है दोस्तों अजवाइन, और अजवाइन को भी हमें इस तरीके से ना कूट लेना है, और इसे भी हमें क्या करना है दूसरे बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेना है कुछ इस तरीके से। अब हम क्या करेंगे, उसके बाद हमें लेना है दोस्तों काला नमक। थोड़ा से आपको नमक की क्वांटिटी ज़्यादा लीजिएगा। उसके बाद हमें इस तरीके से ना मिला लेना है। हाफ टी स्पून से थोड़ा सा आपको ज़्यादा नमक यहाँ पे यूज करना है। और अब सभी चीज़ों को हमें अच्छे से इसमें मिक्स कर देना है, जिससे क्या होगा ना एक दूसरे में अच्छे से ये मिक्स हो जाए। अब चलिए दोस्तों इसका यूज कैसे करना है। उसके बाद लेना है आपको हाफ नींबू इस तरीके से। अगर आप चाहें 2 नींबू यूज करना चाहें तो आप सेम प्रोसेस से 2 नींबू भी यूज कर सकते हैं। उसके बाद आपको फोक लेना है, और इस तरीके से ना आपको नींबू को अच्छे से गोंद लेना है। मतलब कहने का यह है कि हमारा जो मटेरियल है ना इसके अंदर डालना है। और किस तरीके से डालना है, अगर आपका नींबू बहुत ज़्यादा जूसी है ना तो उसका थोड़ा सा जूस आप निकाल लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पर मेरा जो नींबू है ना बहुत ही ज़्यादा एकदम ताज़ा और फ्रेश है। आप इसमें जो जूस है एकदम भर भर के है। अब उसके बाद हम क्या करेंगे ना, इसमें थोड़ा थोड़ा ये मटेरियल को डाल लेना है, और डालने के बाद ना फोक की हेल्प से इसमें थोड़ा सा अंदर की तरफ ना हम इस तरीके से प्रेस कर लेंगे, ताकि ये जो मटेरियल है ना हमने ये जो तैयार किया है मसाला या नींबू के अंदर चला जाएगा। आपको इस तरीके से ना इसको हल्के हाथ से, ज़्यादा प्रेशर देते हुए नहीं भरना, जूस पूरा इसका ना निकल के बाहर आने लगेगा और ये मटेरियल अंदर नहीं जाएगा। इसलिए हल्के हल्के हाथ से आपको थोड़ा थोड़ा सा इसमें डालना है, और फिर से इसे क्या करना है, फोर्क से ना आपको इसे अंदर कर देना है। इसी तरीके से आप चाहें तो
अगर आप बहुत ज़्यादा नींबू तैयार किए हैं बनाने के लिए तो आपको सेम प्रोसेस से सभी नींबू में इस तरीके से ना आपको अच्छे से भर लेना है, जैसे कि मैं भर रही हूँ। आप देख सकते हैं ना ये जो मटेरियल है बहुत ही अच्छे से नींबू में चला जा रहा है। तो मैं यहाँ पे हाफ नींबू ही आपको बना के दिखा रही हूँ। तो इसी तरीके से आप और नींबू में भी ट्राई कर सकते हैं दोस्तों। तो इस तरीके से देख सकते हैं मैं इसमें भर ली हूँ। अब यह हमारी रेमेडी पूरी नहीं हुई है दोस्तों, इसका ना यह पहला स्टेप है दोस्तों। दूसरा स्टेप के लिए वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। वीडियो ज़रा सा भी आपको यूजफुल लग रही हो तो लाइक कर दीजिएगा, और चैनल पर पहली बार आए हैं तो अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अब आपको देखिए कोई भी इस तरह की ना जाली वाला बर्तन ले लेना है, जिस तरह की हम लोग पूड़ी वगैरह सेकने के लिए लेते हैं, या फिर आपके पास रोटी सेकने वाली जाली है तो वो ले लीजिए। और फटाफट से आपको कर देना है गैस को ऑन। अब इसको ना गैस को ऑन करके आप इस जाली पे आपको नींबू को रखना है, और कम से कम आपको इसे 2 मिनट तक अच्छे से इन्हें पकाना है। 2 मिनट में यह इतने अच्छे से पक जाएगा ना, अंदर से ना इसका जो नींबू का रस है वो बाहर निकलने लगेगा, और ये जो मटेरियल है ना पूरा उस नींबू के रस के साथ मिक्स हो जाएगा। आप देखेंगे कि मतलब ऐसे जैसे खौलती है ना कोई चीज़, उस तरीके से यह तैयार हो जाएगा। तो बस इसी तरीके से आपको पेशेंस रखना है, और बीच बीच में आपको इसे फोक की मदद से जितना भी यह मटेरियल है ना उसको अंदर की तरफ आपको प्रेस करते रहना है बीच बीच में। ज़्यादा नहीं, 2 से 3 बार आप बीच बीच में इसे करेंगे ना 2 मिनट के अंदर, उतने में ही आपका ये जो नींबू है ना तैयार हो जाएगा पककर। और जब आप इसे एक बार आजमाएंगे ना, चाहे आपके घर में बच्चे हों, बुजुर्ग हों, या आप खुद हो, किसी को भी अगर सर्दी जुकाम खांसी हो रखी है तो उसके लिए नुस्खा बहुत ज़्यादा काम का है। मैं बहुत ज़्यादा दिन से परेशान थी अपनी सर्दी खांसी से, तो मैंने खुद आजमाया है इसको, उसके बाद आपके साथ शेयर किया है। ये इतना ज़्यादा ज़बरदस्त है कि आप जब एक बार इसे इस्तेमाल करें लेंगे ना तो मतलब आप बिल्कुल सुकून की नींद सोएंगे दोस्तों। अब देखिए ये जो नींबू है बहुत ही अच्छे से पक के तैयार हुआ है। अभी यह हल्का सा गर्म है, देख सकते हैं, और आपको इसे ना गर्म में ही यूज करना है। मतलब जितना गर्म आप खा सकते हैं उतना में ही आपको इसे यूज करना है, आपको इसे ठंडा बिल्कुल भी नहीं करना है। तो चलिए दोस्तों अब मैं इसे खा कर भी दिखा देती हूँ, लेकिन मुझे तो खांसी नहीं है दोस्तों। मैं अपने घर में छोटे बच्चों को इसको आपके सामने खिलाकर दिखाने वाली हूँ। और देखिएगा दोस्तों इस रेमेडी को ना बच्चे भी बहुत चाव से खाते हैं दोस्तों। तो अभी ये हल्का सा गर्म है दोस्तों, और मैं इसको चलिए खिला के दिखाने वाली हूँ। तो वीडियो में बने रहिएगा, लास्ट तक देखिए दोस्तों। ये जो छोटी सी बच्ची है ना इसको बहुत ज़्यादा दिन से खांसी थी दोस्तों, और देखिए ये कितना अच्छे से खा रही है, एकदम ऐसे जैसे खा रही है सेम आपको वैसा ही खाना है। ये तो चम्मच से खा रही है, आप चाहे तो नींबू को हाथ में लीजिए और थोड़ा सा आपको जीभ से ना चाट कर थोड़ा थोड़ा खाना है आपको। एक बार बहुत ज़्यादा नहीं खाना है, नहीं तो बहुत ज़्यादा खट्टा लगेगा आपको। इस तरीके से ना आप इसे खा सकते हैं दोस्तों। और यकीन मानिए दोस्तों जब आप ट्राई करिएगा ना 1 से 2 बार, आपकी कितनी भी पुरानी खांसी हो, अगर आप बहुत ज़्यादा दिन से परेशान हैं क्योंकि मौसम अभी चेंज हो रहा है तो जाहिर सी बात है सर्दी खांसी हो ही जाती है दोस्तों। तो आप इस देसी नुस्खे का इस्तेमाल करके देखिएगा, आपको 100% सफलता मिलेगी दोस्तों। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, थैंक यू दोस्तों।